हमें आज घर छोड़कर जाना पड़ रहा है। तो बात ऐसी है कि हमारी छुट्टी हो चुकी थी ख़त्म, जो कि मैं अपने ऑफिस से लेकर के आया हुआ था, और दुर्गा पूजा भी ख़त्म हो चुका है, तो हमें वापस से कोलकाता जाना होगा अब। और हमारी सुबह का ट्रेन होती है, तो फटाफट हम लोग सुबह तैयार हो जाते हैं और घर से निकल जाते हैं। और हम लोग टोटो पे बैठते हैं और चल देते हैं स्टेशन के लिए। स्टेशन आया तो पता चला ट्रेन आ चुकी थी, तो हम लोग फटाक से पहले ट्रेन में बैठ गए, और थोड़ी देर बाद ट्रेन चालू हुई और हम फिर से अपने घर से बहुत दूर चल दिए। काफ़ी देर के सफ़र के बाद हम लोग फाइनली कोलकाता स्टेशन पर पहुँचे। और आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं आपसे कल।